जिनको सर्दी की बीमारी या दमे की बीमारी या श्वास की बीमारी, उनसे भी कहेंगे कि श्राद्ध पक्ष में एक चावल के दाने का प्रयोग सुधा नाम से अवश्य करें। सर्दी है? हाँ। सरदर्द भी? हाँ। और खांसी भी? अरे हाँ भाई हाँ। तो 3 अलग अलग इलाज क्यों? सिर्फ राइस लो, मतलब ये राइस दे खांसी से भी राहत। अरे हाँ भाई हाँ। ये है राइस का छोटा ब्रांड, इसमें है कार्बोहाइड्रेट और चींटी की भूख मिटाने की शक्ति। तो सर्दी नहीं, सरदर्द नहीं, खांसी नहीं, अब कुछ भी आपको रोके